हेलो दोस्तों, ये देखिए हस्की पप। बहुत ही सुंदर हस्की पप अवेलेबल। पप 50 डेज़ प्लस हैं और वैक्सीनेशन हो रखा है। ये देखिए, अगर आपको किसी को भी ये पप चाहिए तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं 9465266669। ये देखिए कितने सुंदर पप हैं, प्ले कर रहे हैं, खेल रहे हैं मज़े से। ये देखिए ये आया। और किसी को भी और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि और भी अच्छे सुंदर पप मैं आपको दिखाता रहूं। हाँ, तो आज तारीख है 15 मार्च 2022। लेटेस्ट वीडियो है, 15 मार्च 2022 की वीडियो है ये। सो अभी तक जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले तो वो कर लें। और जिनको भी ये पप चाहिए तो बेझिझक कॉल कर सकते हैं। मैं नंबर डिस्क्रिप्शन में भी लिखूँगा और आप लिख सकते हैं 9465266669। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दे दूँगा। सो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और आप अच्छी अच्छी वीडियो देखते रहें।